नागरिक वार्ता न्यूज़ चैनल नागरिकांच्या अगरे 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 से ये तो रात को खजे खजे साहब का फोन आ गया आज शाम को छ बजे मिलने की आवश्यकता है अशोक ने मीटिंग बुलाई है राज्य के जितने हमारे साथी हैं सभी को वहाँ निवंत्रित किया है वहाँ हम रजिस्टर, आगे की रणनीति तय करेंगे जो कोई डिस्कशन हुआ कोई विमेंटेड डिस्कशन हुआ इसमें चाहे सरकार बनाने की बात हो या और की बात हो इस पर कोई डिस्कशन हुआ नहीं और दूसरी बात है मेरा व्यक्तिगत राय ऐसी है कि नंबर क्या है वो देखने के बाद ही कुछ कदम उठाने की आवश्यकता होती है नंबर है या नहीं ये बात नजर अंदर नहीं कर सकते और इस पर ध्यान देना होगा नीतीश कुमार सत्ता

ऐसा उनका स्टेटमेंट आया है वो मैंने देखा है आप चंद्र बाबू नायडू से बात करेंगे नहीं क्योंकि ये इशू हमारे नीति में जो तय हो जाएगा इस लाइन पर हम जाएंगे अभी हमने भर्ती नहीं की तो कहीं के लिए किसी का नाम ले क्या सर इंडिया अलायंस ओपन है जो लोग हैं अगर Interested हूं, तो क्या आप लोग उनको consider करेंगे इंडिया नहीं नहीं के अंदर? आज मैं कह सकता शाम की मीटिंग के बाद हम आपको लगातार सरकार बनाने के इंडिया भी आज बैठक करके कुछ ना कुछ निर्णय निकालेगी पी के चेहरे को लेकर या कोई भी मुख्य चेहरे को लेकर सवाल बरकरार है वो कौन हो सकता मैंने सवाल वहाँ तक किया आज हमारी पहली नीति पहले पहली नीति में हमारे आगे की नीति क्या होगी इस पर बहस होगा तय करेगी और जब तक ये बातें साफ नहीं थी तब तक अन्य से सही कौन होगा नेता या क्या होगा इस पर डिस्कशन करना या बातें करना ये, बाते ये गलत है

नरेंद्र मोदी जी के बारे में नाराजगी बहुत थी एक राइजिंग प्राइसिस अन्य बारे में नौजवानों बिल्कुल नाराजगी थी और किसानों के लिए समस्या हल करने के लिए आज के यहाँ की मोदी सरकार जो कामयाब नहीं हुई इसकी रिएक्शन लोगों में थी और ये जो तो रिजल्ट आ गए इस रिजल्ट में मैंने जो कि जातिवाद इसमें जाति पर था ऐसे कहा जा रहा है महाराष्ट्र में मराठा कम्युनिटी का जो सारंगे ने जो आंदोलन किया है उसका कार्यगर रहा है नहीं ऐसा हमने देखा नहीं सर सर आपने कहा कि नंबर किसके पास है ये ध्यान रखना होगा आज की तारीख में जो इंडिया का नंबर है वो बहुमत से पार है लेकिन आप लोग भी बहुत बहुमत के करीब है लेकिन बहुमत है नहीं लेकिन कांग्रेस की तरफ से टीडीपी को बहुत ऐसे ट्वीट्स किए जा रहे हैं बहुत सारी बातें कही जा रही है जिससे ये कहा जा रहा है अनुमान लगाया जा रहा है कि टीडीपी को एक तरह से कांग्रेस फीलर दे रही है अगर इस तरह की संभावना बनती है कि जेडीयू टीडीपी टी तो ये हमें मीटिंग के बाद चलना वो ठीक हो जाएगा ना हमने तय किया नाम की और इससे आज ये जो है इस बारे में हमें कोई नहीं। सर मराठी में सर लिए कि आज पहली बैठक होती है सत्ता स्थापने का आंकड़ा कमी दावा करना आशा पद्धति है तुम वैय्तिक बदल समझ वैयक्तिक व्यवस्था महत्व नहीं है इसे की आमची एसी झाल्याचं नंतर सरता येईल काही काही आमचं होईल ती ती सामूहिक होईल आणि सामूहिक आज सर सा एसी म्हणजे व्हावं अशी अपेक्षा तुम्ही ज्येष्ठ आहात सगळ्यांपेक्षा आणि ह्या सगळ्यांना जोडण्यामध्ये देखील मोठा रोल तुमचा राहिला होता तुम्ही जर पुढं जर याला जायचं असेल तर मग काय नेमकं या सगळ्यांबाबतीत देखील सांगा कारण या सगळ्या गोष्टी तुमचा मोठा राहिला होता नाही असतं आमच्या एसी म्हणजे व्यवसायाच्या साथीच्या माणस मान्यस्थिती काय आहे ही लक्षात घेऊनच पुढे आम्ही एकत्रित ठरून व्यक्तिगत तिथं तुम्ही निर्धार होणार आहे मधल्या काळात काही आघाडीचे व्यक्ती जे आहे ते नाराज आहेत अशा पद्धतीच्या चर्चा होत्या खास करून ममता बॅनर्जीच्या बाबतीत चर्चा होती सर्व मंडळी आजच्या बैठकीला सध्याकडे असणार आहेत माहिती मला माहिती आहे परतून हजर राहणार आमच्या दिवशी माझी काल चर्चा झाली होती नितीश कुमार यांच्या पक्षाकडनं वक्तव्य केले की त्यांना पंतप्रधान पदाचा दावेदार ते मध्ये दुसरीकडे चंद्रबाबू नायडू देखील म्हणतात की मी माझी भूमिका जी आहे ती वेळोवेळी माध्यमांसमोर मांडत राहील खर तर आता इंडिया अलायन्स कडनं या सगळ्या दोन्ही नेत्यांकडं पॉलिटिकल बार्गेनिंग काही करण्यात येणार का काय चर्चा सगळ्यात कदाचित आणि कधी याचा अंदाज दिला तर महाराष्ट्रात खास करून जर जागा कमी झाल्या मराठवाडा असेल या सगळ्या तुम्हाला असं वैयक्तिक वाटतं की तिथं मराठा आरक्षण या सगळ्याचा मोठा फटका बसला कारण मराठवाड्यात खास करून सहा जागा पडल्या नसतो लोकांच्या नाराजगी या सरकारच्या संबंधीची नाराजगी महाराज आणि हे इश्यू अतिशय महत्वाचे

रेट मकर थी